अरे मेरी प्यारी बेटी नाराज मत हो, मैं खुद ही अपना कपड़ा धो लूंगा। अरे पापा तो पूरा दिन मोबाइल में लगा रहता है और मेरे से काम कराता है। मैं इसको लेके जाऊंगा ही नहीं, मैं इसको पिंग देता हूँ। पापा आप अपना सामान खुद ही लेके जाओ, मैं आपका सामान नहीं लेके जाऊंगा और आपसे मैं आप बात भी नहीं करूंगा। अरे कोई बात नहीं बेटी, मैं खुद ही ले लूंगा, चलो मेरे साथ चलो। वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करेगा तभी आपके साथ जाऊंगा। ठीक है बेटी, ये लोग कर देगा।